आंख दिखा रहे हो आप मुझे? जब मैं आपको पराठा खिला रही थी आप कहाँ गए थे? ऊपर देखो, कहाँ गए थे? हैं? जब तो आप छोड़ के भाग गए। उधर नहीं देखना, इधर देखना है। उधर भी नहीं देखना, मम्मा की तरफ देखना है। राग चेरी, चेरी, ओहो, पराठा कहाँ गया आपका? पराठा कहाँ गया आपका? बिल्ली खा गई थी क्या? बिल्ली के लिए आंखें दिखती है बस आपके? चल दिए बिल्ली ढूंढने।